हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू अवर यूट्यूब चैनल फार्मासिस्ट केयर। आज के हमारे इस वीडियो में हम आपको एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट के बारे में रिव्यू देने वाले हैं, जो कि सिप्जर कंपनी का जो प्रोडक्ट है बहुत ही बढ़िया प्रोडक्ट है, जो कि कफ ट्रीट नाम से मार्केट में अवेलेबल है। वैसे आज के समय में हमारे शरीर को हष्ट-पुष्ट बनाए रखने के लिए आयुर्वेद का बहुत ही बड़ा योगदान है। कफ ट्रीट सिर्फ एक हर्बल दवा है। यह हर प्रकार से हानि रहित है और इसका हमारी बॉडी पर कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं होता है। कफ ट्रीट सिर्फ बदलते मौसम के साथ जुकाम खांसी की समस्या को दूर करके आपके लंग्स को सुरक्षा प्रदान करता है और लंग्स को हेल्दी बनाए रखता है। कफ ट्रीट सिर्फ आपके फेफड़ों में जमे हुए कफ को बाहर निकालकर आपकी खांसी को ठीक करता है। कफ ट्रीट सिर्फ के इस्तेमाल से खांसी, जकड़न या फिर सांस लेने की जो समस्या होती है उसको आसानी से दूर किया जा सकता है। एंटीबायोटिक गुणों से भरपूर कफ ट्रीट सिर्फ के सेवन से गले की खराश की जो समस्या होती है उसको भी ठीक किया जा सकता है। और इसके साथ साथ यह दवा छाती में जमा बलगम को पतला करके बाहर निकालने की बेजोड़ दवाई है। और कफ ट्रीट सिर्फ गले में किसी भी तरह का इन्फेक्शन हो या फिर गले के अंदर सूजन हो उसको दूर करने में भी बहुत लाभकारी दवाई है। अब हम इस कफ ट्रीट सिरप के जो इंग्रेडिएंट्स हैं उनके बारे में बात करते हैं। कौन कौन से जो देसी जो जड़ी बूटियाँ होती है उनको मिलाकर इस दवाई को बनाया गया है वो इस प्रकार है। जैसे कि पहला हमारा जो इंग्रेडिएंट्स हैं वो अजवाइन है, कटान है, अनुसा है, हंसराज है, सपिस्टा है, तुखमे है, खटामी, उनाब, बडियान, गुले जुफा और कांड सफ़ेद एक्सट्रेक्ट्रा। ये सारे जो कंटेंट है इनको मिलाकर इस आयुर्वेदिक दवाई का निर्माण किया गया है, जिसका नाम कफ ट्रीट सिरप है। और इसकी डोजेज के बारे में बात करें तो इस दवाई को 10 ml एडल्ट्स के लिए सुबह शाम दिया जा सकता है। और अगर आपको इस कफ ट्रीट सिरप के बारे में कोई भी इन्फॉर्मेशन चाहिए इससे ज़्यादा या फिर आपको हेल्प चाहिए तो ये जो हमारी स्क्रीन पर जो मोबाइल नंबर चल रहे हैं यहाँ से आप कांटेक्ट कर सकते हो या फिर इस नंबर पर आप व्हाट्सअप से बात भी कर सकते हो। अगर आपको आज की हमारी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक कर दें और शेयर भी ज़रूर करें और अपने इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।